بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق صدق الله مولانا العظيم جامعہ عائشہ صدیقہ علی بنات کے سیکرٹری جناب الحاج شوکت علی صاحب اسٹیج پر تشریف فرما اکابر علماء کرام اور دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان کرام سننے والی میری ماں اور بہنوں اور میرے عزیز بچوں میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت تلاوت کی ہے اس آیت کے بارے میں میں آپ کو بتا دوں کہ قرآن کریم کی یہ آیت وہ آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی تمام آیتوں میں اور قرآن کریم کی تمام سورتوں میں سب سے پہلی آیت اسی آیت کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اتارا ہے سورہ فاتحہ سے لے کر کے سورہ ناس تک 114 سورتیں ہیں سینکڑوں آیات ہیں ان تمام آیات کے مقابلے میں ان تمام سورتوں کے مقابلے میں اللہ نے اسی آیت کو سب سے پہلے ہم سب کی ہدایت کے لیے اتارا ہے آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جس چیز کا حکم دے رہے ہیں وہ کیسا حکم ہو سکتا ہے اگر اللہ چاہتے تو قرآن کریم کی دوسری آیت بھی اتار سکتے تھے اگر اللہ چاہتے تو دوسری سورتوں کو بھی اتار سکتے تھے لیکن اللہ نے سب سے پہلے اقرا باسم ربک الذی خلق اسی آیت کو اتار دیا ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہوگا ہمیں اور آپ کو سمجھنا ہوگا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی آیت کو سب سے پہلے اتارا اور اس آیت میں ہمیں اور آپ کو جو حکم دیا ہے اس حکم کے بارے میں بھی ہمیں اور آپ کو جاننا چاہیے کہ اس میں جو حکم ہے اللہ کی طرف سے ہم سب کے لیے وہ کتنا اہم حکم ہوگا کتنا ضروری حکم ہوگا میرے دوست بزرگو قرآن کریم کی اس آیت میں بیان فرماتے ہیں ہم سب کو یہ حکم دیتے ہیں اقرأ باسم ربک الذی خلق اقرأ جو عربی جانتے ہیں اور جامعہ عائشہ صدیقہ علی البنات میں عربی درجات بھی قائم ہیں جو بچیاں عربی پڑھتی ہیں وہ بچیاں جانتی ہیں سمجھ رہی ہیں کہ اقرأ یہ لفظ کیا ہے یہ کون سا صیغہ ہے اس کا معنی کیا ہے میرے دوست بزرگوں اقرأ کا معنی ہے پڑھو امر کا صیغہ ہے اور امر کا صیغہ یہ واحد کا صیغہ ہے کوئی جمع کا صیغہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے تھے اقرأوا تم سب مل کر کے پڑھو لیکن جمع کا صیغہ بھی نہیں استعمال کیا بلکہ واحد کا صیغہ استعمال کیا کیا مطلب اللہ تعالیٰ عمومی طور پر سب کو ایک ساتھ نہیں کہا کہ آپ سب پڑھو نہیں ہر ایک سے فردن فردن کہا کہ آپ کو بھی پڑھنا ہے آپ کو بھی پڑھنا ہے آپ کو بھی پڑھنا ہے ہر ایک کو پڑھنا ہے اسی بنیاد پر اللہ نے واحد کا صیغہ استعمال کیا کہا ہر ایک کو کہا پڑھنا ہے ہر ایک کو کہا آپ کو بھی پڑھنا ہے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو چاہے بچہ ہو چاہے بوڑھا ہو چاہے جوان ہو ہر ایک کو پڑھنا ہے اب سوال یہ ہے کہ جب اللہ نے ہمیں اور آپ کو پڑھنے کا حکم دیا تو اب جاننا ہے کہ پڑھنا کیا ہے ہم پڑھیں گے تو کیا پڑھیں گے اور اللہ نے ہمیں اور آپ کو کس چیز کا پڑھنے کا حکم دیا اب اس آیت پر غور کریں گے سنجیدگی کے ساتھ دھیان سے سنیں تو ہمیں اور آپ کو اندازہ ہوگا معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ
इस चीज का पढ़ने का हुक्म दिया। अल्लाह फरमाते हैं इस तरह पढ़ो, गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने पढ़ने का हुक्म दिया लेकिन क्या पढ़ना है इसके बारे में कोई तस्करा नहीं। इतरा किस्मत निकल्ला देखा, अल्लाह के नाम से पढ़ो, पढ़ना क्या है उसके बारे में नहीं कहा अल्लाह ने। इतरा कहा यानी अरबी दान जो है, अरबी दान है, अरबी जो जानते हैं, मफूल भी ही यहाँ पर नहीं है, मफूल भी ही यहाँ पर नहीं है कि पढ़ना हमें क्या है। मेरे दोस्तों बुजुर्गो, आप आपसे समझ सकते हैं कि सिर्फ कुरान ही पढ़ने का हुक्म अल्लाह की तरफ से नहीं है, सिर्फ हदीसी पढ़ने का हुक्म अल्लाह की तरफ से नहीं है, सिर्फ दीनी तालीम हम हासिल करें ये अल्लाह का हुक्म नहीं है, बल्कि हमें पढ़ना है, चाहे बंगला पढ़ना हो वो भी पढ़ना है, अंग्रेजी भी हमें पढ़ना है, और दूसरी जो जुबानें हैं वो भी हमें पढ़ना है, और दूसरी जो उलूम है वो उलूम भी हमें और आपको हासिल करना है। पता चला कि सिर्फ और सिर्फ ये कहना कि हम दीनी तालीम हासिल कर लिए और बस, ऐसा अल्लाह का हुक्म नहीं है। अल्लाह हमें हुक्म देता है पढ़ने का, लिहाजा हमें दीनी तालीम भी हासिल करना है और असली तालीम भी हासिल करना है, हमें हिंदी भी पढ़ना है, हमें अंग्रेजी भी पढ़ना है, और मुसलमान है तो बुनियादी दीनी तालीम भी हासिल करना है, हमें कुरान करीम की तालीम भी हासिल करना है, हमें अहादीस मुबारक की तालीम भी हासिल करना है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात लेकर के आए हैं, जो हम सब की हिदायत के लिए, हम सब की भलाई के लिए, हम सब की कामयाबी के लिए जो तालीमात लेकर के आए हैं, वो तालीमात भी हमें और आपको हासिल करना है। और जब दुनिया में हम हैं तो दुनियावी जरूरतों के लिए, दुनियावी जरूरतों को पूरा करने के लिए जिन उलूम की जरूरत है वो सब उलूम भी हमें हासिल करना है। मेरे दोस्तों बुजुर्गो, तो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया पढ़ने का, किसी खास इल्म के हासिल करने का सिर्फ और सिर्फ हुक्म हमें और आपको नहीं दिया है। लिहाजा हमें सब कुछ पढ़ना है, हमें डॉक्टर भी बनना है, हमें इंजीनियर भी बनना है, हमें प्रोफेसर भी बनना है, हमें मास्टर भी बनना है, और समाज में जिन चीजों की भी जरूरत है, जिन उलूम की भी जरूरत है, वो तमाम के तमाम उलूम भी हासिल करना है। हम चाहते हैं कि हमारे समाज में डॉक्टर भी हो, हमारे समाज में मास्टर भी हो, हमारे समाज में प्रोफेसर और इंजीनियर भी हो, ताकि हमारे समाज के तमाम जरूरत बखूबी आसानी के साथ पूरी हो सके। और जो दीनी तालीम की जरूरत है, जो कुरान और हदीस की तालीम की जरूरत है, वो तालीम भी हमें और आपको हासिल करना है। मेरे दोस्तों बुजुर्गो, जामिया आयशा सिद्दीका बनात के जो जिम्मेदार हजरात हैं, यकीनन ये सब हजरात काबिले मुबारकबाद हैं कि पूरे उलवा बलोच में आज तक कोई बच्ची हाफिजा नहीं थी, आज तक कोई बच्ची आज तक हाफिजा नहीं थी। इसी जामिया आयशा सिद्दीका बनात की बरकत है, बदौलत आज उलवा बलोच में हमारी बच्चियां भी हाफिज कुरान हैं। आज हम सब अब तक ये सुनने सुनते आ रहे थे कि फुला हाफिज साहब है जो फुला मस्जिद में कुरान करीम मुकम्मल सुनाया है, लेकिन हमें अब ये भी सुनने को मिलेगा कि फुला की बच्ची भी हाफिज कुरान है, फुला की बच्ची भी सूरह फातिहा से लेकर के सूरह नास तक एक बैठक में सुना सकती है। हमारे समाज में ऐसी बच्ची भी तैयार हो गई है। मेरे दोस्तों बुजुर्गो, ये मदरसा, ये जामिया आयशा सिद्दीका बनात की बरकत है, ये इन हजरात के मेहनत का सिला और समरा और नतीजा है। अल्लाह ताला इस मदरसे को, इस जामिया को हर एतबार से, तालीमी एतबार से, तामीरी एतबार से, हर एतबार से तरक्की अता फरमाए। मेरे दोस्तों बुजुर्गो, अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं इकरा बिस्मी रब्बिकल लजी खलक, अल्लाह ताला पैदा किया, इकरा पढ़ो तुम अल्लाह के नाम से, बिस्मी रब्बिकल लजी खलक, जिसने पैदा किया, लोग उस पर आप गौर करें, जिसने पैदा किया। अब इसमें भी फेल और फाइल तो है लेकिन यहाँ भी मफूल भी नहीं है, यानी अल्लाह ने पैदा क्या किया उसका भी इस आयत में तस्करा नहीं है। पैदा क्या किया अल्लाह ने, तो सब कुछ पैदा किया, जमीन को भी पैदा किया, आसमान को भी पैदा किया, चांद को भी पैदा किया, सूरज को भी पैदा किया, पहाड़ को भी पैदा किया, नदी
हुए जमीन पर जितने भी मखलूकात हैं, जितने भी चलने वाले सांस लेने वाले जानवर हैं, तमाम को अल्लाह ने पैदा किया। इसीलिए अल्लाह ने मकुल भी का जिक्र नहीं किया, ये नहीं कहा कि सिर्फ अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, ये नहीं कहा कि सिर्फ अल्लाह ने जमीन